کہ بھائی اللہ کا شکر ہے آسان ہے, لیکن وسیم میاں تم نے اپنے گھر میں اسکول کھولنے کا فیصلہ کر کے پورے گاؤں پر احسان کیا ہے. دراصل یہ آئیڈیا میرا نہیں, میری بیوی کا ہے. جی اصل میں نسرین یہی چاہتی ہے کہ گاؤں میں اسکول کھلے, بچے پڑھیں لکھیں. بھائی بہو بیگم کی جتنی تعریف کی جائے کم ہے. بھائی ہماری بچیوں کو تعلیم دے کر انہیں اس قابل بنا دیا کہ وہ اپنا اچھا برا سوچ سکیں, کیوں بدر الدین؟ بالکل, ان کے آنے سے تو گاؤں میں انقلاب آ گیا. ہاں اور ماحول میں جو تھوڑا بہت بدلاؤ آیا ہے وہ کم نہیں ہے. میں تو اللہ تعالیٰ سے دعا یہی کرتا ہوں کہ ہر لڑکی نسرین جیسی بنے. لیکن مولانا مولانا اتنی تعریف مت کیجیے کہ وہ یہیں رک جائے. بھائی یہ تو اور بھی اچھی بات ہوگی, ہم تو یہی چاہتے ہیں. گاؤں میں پڑھے لکھوں کی ہی تو ضرورت ہے. کاشی گاؤں میں بہت کچھ تو نہیں بدلا, پھر بھی پڑھنے لکھنے کا ایک ماحول ضرور بن گیا. گھروں میں چاندی کے ورق کوٹنے کا کام جاری ہے. اس کے ساتھ لڑکیوں کی پڑھائی لکھائی بھی چل رہی ہے. اب ان کا ماحول بدل گیا ہے, پڑھتی لکھتی بھی ہیں اور فریم بھی بناتی ہیں. یہ فریم شہروں میں بک جاتے ہیں اور کچھ پیسے بھی آ جاتے ہیں. تعلیم کے ساتھ یہ ہنر بھی زمیندار صاحب کی بہو نسرین نے سکھایا ہے. یہی نسرین ہے جو گاؤں کے کچھ لوگوں کو اس لیے پسند نہیں ہے کہ وہ لڑکیوں کو ہندی انگریزی کی تعلیم دیتی ہے, اس لیے ان پر فتوا منگانے کی مہم بھی چلی تھی. اس طرح کی ذہنیت کا بدلنا آسان نہیں. بھائی وسیم کہاں ہے, نظر نہیں آ رہا ہے, تمہیں کچھ پتا ہے کیا؟ شاید وہ میرٹھ گئے. میرٹھ؟ میرٹھ کس کام سے گیا ہے؟ بڑے دوڑ دوڑ کے میرٹھ جاتا ہے, آخر بات کیا ہے؟ کچھ ہوگا کورٹ کچہری کا معاملہ. کورٹ کچہری کا؟ کیا کسی پہ مقدمہ کر رہا ہے؟ تم اتنا کیوں گھبرا رہے ہو, تم نے تو کوئی غیر قانونی کام نہیں کیا. میں غیر قانونی کام کیوں کرنے لگا؟ مولوی صاحب کے تو پسینے چھوٹنے لگے, ہمارے دال میں کچھ کالا ضرور ہے. تو چپ کر. اب میں تو کہتا ہوں قسم خدا کی جا کے ٹھنڈے پانی سے نہا لو. یہ جگہ شریفوں کے بیٹھنے لائق رہ ہی نہیں گئی ہے. میاں آپ ہمارے ساتھ چلیں گے, آپ سے ذرا کچھ باتیں کرنی ہے. آپ چلیے میں ابھی آتا ہوں. اچھا یہ کورٹ کچہری کے نام سے اتنے بدحواس کیوں ہو گئے, انہیں تو اللہ کا خوف بھی کم ہی آتا ہے. ہاں میں بھی یہی سوچ رہا ہوں کہ کوئی نہ کوئی بات تو ضرور ہے. چھوڑو بھی, اس پر تو یوں ہی سنک سوار ہو جاتی ہے. بھائی میرا کام تھا تمہیں سمجھانا. میں تو یہ کہتا ہوں میاں کہ وسیم سے ملنا جلنا چھوڑ دو, یہ بڑے لوگ کسی کے نہیں ہوتے. اچھا تم نے یہ نہیں بتایا کہ وسیم میاں میرٹھ کیوں گئے ہوئے ہیں؟ وہ کسی کو کچھ بتاتے ہیں. لیکن مولوی صاحب ابھی آپ کہہ رہے تھے کہ میں وسیم سے ملنا جلنا کم کر دوں, کیوں؟ میاں الیاس کا چچا اکبر بہت الٹی کھوپڑی کا ہے. ایک تو تم نے یا تمہاری بیٹی نے تیرا رشتہ توڑ دیا, اس پہ الگ بوکھلایا ہوا ہے, اور وسیم سے اس کی بنتی نہیں, اور ادھر تم وسیم کے پیچھے لگے رہتے ہو. شگفتہ نے شادی سے انکار نہیں کیا ہے, وہ صرف تھوڑا پڑھ لکھ لینا چاہتی ہے. اتنی سی بات کا پتنگڑ بن گیا ہے. میاں یہی تو میں اکبر کو سمجھاتا رہتا ہوں کہ سارا کیا دھرا اس زمیندار کی بہو کا ہے. نہیں نہیں مولوی صاحب, آپ تو بے وجہ اس کو گھسیٹتے ہیں. اس بیچاری کی اس میں کیا خطا ہے؟ خیر جانے دو. اچھا یہ تو بتاؤ کہ وسیم میاں میرٹھ گئے کیوں ہیں؟ اب وہ وسیم میرٹھ کس کام سے گئے ہیں مجھے کیا پتا, وہ جب آئیں گے آپ خود ان سے پوچھ لینا. نہیں تم پوچھ لینا, پتہ نہیں اس انسان سے بات کرنے کا جی نہیں چاہتا ہے. میاں اکبر علی کیا بات ہے, خیریت تو ہے؟ میاں وسیم میرٹھ گیا ہے. تو ارے شہزاد بتا رہا تھا کہ کورٹ کچہری کے کام سے گیا ہے. گیا ہوگا,
वो गांव में टिकता ही कब है, और अब तो बीवी भी साथ में है इसलिए नजर भी आ रहा है। ये सब छोड़ो मियां, वसी अपनामे की सोचो। क्या मतलब? अब मतलब भी हम तुम्हें बताएं, मतलब खुद समझो। यही कहने आए थे? ठीक है, हम देख लेंगे। एक बात बताओ, तुम इलियास को जानती हो? कौन इलियास? वही जिससे तुम्हारा रिश्ता तय हुआ है। देखा है। उससे मिली भी हो? नहीं भाभी, कसम ले लीजिए, मैं तो उसे देखती भी हूँ तो रास्ता बदल लेती हूँ। वो बुरा तो नहीं है, क्या तुम्हें अच्छा नहीं लगता? मेरे सवाल का जवाब दो। देखने में तो अच्छा लगता है। तुम्हें पसंद है? तुम उससे शादी करोगी? मैंने तो इनकार कर दिया था, अब वो तैयार होगा? वो तैयार है, मेरी उससे बात हुई है। आपसे बात हुई है? मेरे इनकार करने का उसने बुरा नहीं माना? नहीं, क्योंकि वो तुम्हें चाहता है, तुम्हें पसंद करता है। अच्छा, अब जाओ अपना काम करो और किसी को कुछ मत बताना। वालेकुम सलाम। और सब खैरियत तो है? भाभी कैसी हैं? हाँ, अच्छी हैं। ये बताओ इलियास, तुम्हारी इधर जमींदार के बच्चे से मुलाकात हुई है? वसीम भाई से तो मुलाकात हो ही जाती है। वो तुमसे कुछ पूछ रहा था, सिकंदर भाई के बारे में, खेती बाड़ी के बारे में। हाँ पूछ रहे थे, मैंने बता दिया। वो क्या बोला? कुछ नहीं। ओह हाँ, एक बात और, शगुफ्ता का ख्याल अपने दिल से निकाल दो। अरे उसकी कोई जात बिरादरी है नहीं, और उसने शादी से इनकार करके हमें बहुत जलील किया है। तुम शेख बिरादरी के हो, हमारे भतीजे हो, तुम्हें बहुत सी लड़कियां मिल जाएंगी, समझे? चलते हैं। हम इस वक्त एक जरूरी काम से आए हैं। हुक्म कीजिए भाभी। हमें गांव में आए काफी दिन हो गए और अब हम वापस जाना चाहते हैं, लेकिन उससे पहले चाहते हैं कि इलियास और शगुफ्ता की शादी हो जाए। वो तैयार हो गए भाभी? वो तैयार है, लेकिन बेटी इलियास का चाचा अकबर शादी नहीं होने देगा। क्यों? जब दोनों तैयार हैं तो वो रोकने वाला कौन होता है? मैं तो खुद उसे बहू बनाकर लाना चाहती थी, पता नहीं बीच में क्या हुआ, रिश्ता टूट गया। अब अकबर आग बबूला बना फिर रहा है। पुरानी बातें भूल जाइए, आप अब भी शगुफ्ता को बहू बनाना चाहती हैं? मेरी तो मुराद पूरी हो जाएगी, लेकिन बेटी हम गरीब आदमी। अब फिक्र ना कीजिए, सारी बस्ती आपके साथ है। इलियास, तुम एक वादा करो, शगुफ्ता पढ़ना चाहती है इसलिए तुम। माफ करना भाभी, मैंने आपकी बात काट दी। शगुफ्ता की पढ़ाई का बंदोबस्त मैंने कर दिया है, और उस दिन आपसे मिलने के बाद मैं मेरठ गया था, वहाँ एक स्कूल में मैंने शगुफ्ता के दाखिले की बात भी कर ली है, और एक कारखाने में मैंने काम भी पकड़ लिया है। अब भाभी हम दोनों यहाँ से साथ मेरठ चले जाया करेंगे और साथ ही आ जाया करेंगे, क्योंकि यहाँ शगुफ्ता पढ़ नहीं पाएगी। वाह, तुम्हारी वालदा तैयार है? हमें क्या ऐतराज होगा, यहाँ रहेंगे तो तरह तरह की बातें सुनेंगे, घर से दूर रहेंगे तो दोनों ताने तो ना सुनेंगे। बस तो बात पक्की, चलो ना सही। अच्छा तो अब हम चलते हैं। लेकिन अकबर अली? अरे उसका इलाज हो जाएगा, आप घबराइए मत। अच्छा तो अब हम चलते हैं, चलो ना सही। खुदा। अच्छा
तुम फिक्र मत करो अम्मा। और अकबर चाचा कौन से हमारे हमदर्द हैं, हमारे पास जो कुछ बचा है उनका अगर बस चले तो वो भी छीन ले। फिर भी तुम्हारे खानदान में वही तो एक बड़ा है। मैं कब मना करूं अम्मा, मैं भी तो उनकी इज्जत करता हूं, लेकिन लेकिन उनकी तो आदत है डंक मारने की। ये दोनों किस काम से आए थे यहाँ? इलियास की शादी की बात करने। इलियास की शादी किससे? शगुफ्ता से। ये कौन होते हैं हमारे भतीजे की शादी करवाने वाले, वो भी शगुफ्ता से? हरगिज नहीं, ये शादी हरगिज नहीं हो सकती। रिश्ता तो पहले से तय है। तय था, उसने तोड़ दिया, और अब ये शादी हरगिज नहीं हो सकती। पढ़ने लिखने का शौक है तो दिल्ली बंबई में जाके कर ले शादी, या फिर चली जाए जमींदार की बहू के साथ। अरे हमें सीधी सादी लड़की चाहिए जो घर गृहस्थी देख सके। अपने घर की बहू बेटियों से हमें नौकरी नहीं करवानी। तुम तो लड़ने आ गए, हमें कौन सा नौकरी करानी है? पढ़ लिख लेगी तो कम से कम अपने बच्चों को तो पढ़ा लेगी, जरूरी है आवे का आवा ही जाहिल रहे। भाभी तुम पे तो शहर वालों का पानी चढ़ गया है, लेकिन एक बात कान खोल कर सुन लो, ये शादी नहीं हो सकती। इलियास के लिए हमने लड़की देखी है, मेरठ के जलाल की बेटी। वही शराबी कबाबी जलाल जो दलाली करता फिरता है? और क्या, मुझे सब पता है, उसकी बेटी अपने मियाँ को छोड़कर बैठी है, कुरान तक पढ़ना नहीं जानती। जलाल तुम्हारा यार दोस्त है, लेकिन उसकी बेटी मेरे घर की बहू बनकर नहीं आ सकती। तो कान खोल के सुन लो, शगुफ्ता भी इस घर की बहू बनकर नहीं आएगी। देखते हैं जमींदार का बच्चा हमारा क्या बिगाड़ लेता है। आपने बिल्कुल ठीक फरमाया, लेकिन मैं ये कहना चाह रही थी कि शादी के खर्च को लेकर आप कोई फिक्र ना कीजिएगा, क्योंकि हम आपकी और इलियास की माली हालत को समझते हैं। भाभी हमें तो ऐसा लग रहा है कि अकबर चाचा अड़चन जरूर डालेंगे। मैं ऐसा नहीं समझती। क्या उनसे कोई बात हुई? कल आपके जाने के बाद वो आए थे और धमकी दे रहे थे। पता नहीं क्यों वो दुश्मनी पर उतर आए हैं, हम तो उनकी इज्जत करते हैं। वो इस काबिल नहीं है कि उसकी इज्जत की जाए। तुम लोग शादी की कोई तारीख तय कर लो। हाँ, और जो सामान चाहिए वो वसीम मेरठ से ले आएंगे। हाँ, तुम भी मेरे साथ चलना। वसीम भाई, तारीख कब की रखी जाए? हम शगुफ्ता की वजह से ही रुके हैं, इसलिए जितनी जल्दी काम अंजाम पा जाए बेहतर है। इतवार का दिन रख लो, आज जुमा है। हाँ। इतवार के दिन? लेकिन वसीम भाई इतने कम दिनों में? आप फिक्र ना करें, आप जो इस गरीब के लिए कर रही हैं वो सवाब का काम है। आज के इस जमाने में कौन किसका ख्याल रखता है, दुनिया इसी तरह चलती है। यकीनन आज के जमाने में दूसरों का ख्याल रखने वाले कम ही लोग हैं। नसरीन का शहर से गांव में आना, तालीम की दावत देना, मुखालफत का सामना करना, ये तो नेक काम है। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि अच्छा काम कोई मर्द करता है या कोई औरत। अल्लाह के नजदीक मर्द औरत का रुतबा एक है, वो सिर्फ आपका अमल पसंद करता है। कुरान की 35वीं सूरह आले इमरान की 195वीं आयत में यही बात कही गई है। अल्लाह फरमाता है, जो हक के लिए लड़ते हैं मैं उन सब के कसूर माफ कर दूंगा। इल्म हक का रास्ता दिखाता है और नसरीन इल्म की रोशनी फैला रही है। मुबारक हो, वसीम मियां इलियास को लेकर मेरठ गए हैं शादी का सामान खरीदने। कल ही तो इतवार है। कल ही इतवार है, क्या मतलब? कसम खुदा की सबकी टो में रहते हो, मगर यही मालूम नहीं कि कल शगुफ्ता और इलियास की शादी है। तारीख किसने तय की, हमें तो कुछ मालूम ही नहीं। किसने तय की ये छोड़ो, कल शादी है। तुमने अकबर अली से सलाह ली थी? सलाह उससे की जाती है जो साथ देता है, अकबर तो धमकी देता फिरता है। खैर चलो, अच्छा है, हमें सुन के बड़ी खुशी हुई है।
वैसे दिल से कह रहे हो या जल के कह रहे हो? यहाँ आना मजबूरी है क्योंकि दूसरी चाय की दुकान नहीं है, मैं तो यहाँ थूकने तक ना आऊं। क्यों बदरुद्दीन, तुम क्या कहते हो मौलवी का इस तरह बाहर निकल जाना? अरे सोनू जरा सुन तो, जरा मुल्ला जी के पीछे जा तो, देख तो कहां गए। ये मौलवी अकबर की मुखबिरी करता है। दोनों एक ही फितरत के हैं, दोनों में गाड़ी छनती है। हम मौलवी को ये जताना चाहते हैं कि गांव में फूट डालने का नतीजा अच्छा नहीं होगा। दोनों मेरठ जाते हैं तो दो दिन तक वहीं रह जाते हैं, और सुना है कि वहां कोई जलाल नाम का आदमी है, वहीं ठहरते हैं। हमें मालूम है वो पक्का बदमाश है, दो तीन बार तो जेल भी जा चुका है। किसी दिन उसके चक्कर में ये मौलवी भी ना फंस जाए। अकबर चाचा के बारे में गया, वहां चाचा भी थे। अकबर काका भी वहां थे? ठीक है तू जा। मुझे यही शक था, चलो बदरुद्दीन चलकर देखते हैं वहां क्या हो रहा है। तुम यही ठहरो, तुम यही इंतजार करो। अच्छा तो ये बात है, नई जमींदारनी शगुफ्ता की शादी करवा रही है और वह गधा इलियास वसीम के साथ खरीदारी करने गया है। अरे अच्छा तुमने बता दिया। मियां शादी कल ही की है। देखो कल क्या तमाशा होता है, घर की चौखट पर कदम नहीं रखने दूंगा, सारे इंतजाम कर चुका हूँ। अब वो जो साथ में गांव वाले भी होंगे और वसीम भी। तो ठीक है, इलियास अपनी बीवी को लाए, उससे पहले मेरे 50,000 रुपए गिन दे। 50,000? वो किस बात के? उसके बाप के वसीयतनामे में दर्ज हैं, जमीन के अलावा जो 50,000 रुपए हैं उन्हें इलियास अदा करेगा। अमल लेकिन वो बेचारा कहाँ से देगा? जमींदार के बच्चे से दिलवाए या फिर वो शगुफ्ता को ले जाए, इलियास के साथ ना रहने दूंगा। मियां लेकिन वो वसीयतनामा तो। तुम गवाही देने को तैयार हो ना? तब भी 5,000 रुपए दिए थे, अब भी 5,000 रुपए दूंगा, समझे? अम्मा मैं गवाही देने से कब इनकार कर रहा हूँ। अच्छा तो ये खिचड़ी पक रही है यहाँ? अरे खिचड़ी नहीं, साजिश रची जा रही है। अरे तुम लोग यहाँ क्या कर रहे हो, मैं तो तुम्हारी सूरत तलक देखना पसंद नहीं करता। यहाँ अकबर अली, मैंने तुम्हें कितने बार समझाया। तुम दोनों नीच हो, कमीने हो, और ये मौलवी, अरे शर्म कर ले कुछ, अल्लाह ताला को क्या मुंह दिखाएगा। मुल्ला जी तुम बहुत ज्यादा हद से आगे बढ़ रहे हो। तुम इतने गिरे हुए इंसान हो, हमें मालूम नहीं था, हराम की कमाई में हिस्सा ले रहे हो, लानत है तुम पर। अरे तुम लोग होते कौन हो मेरे भतीजे की शादी तय करने वाले? शादी तो होगी, कल ही होगी, हम भी देखेंगे कि तूने क्या इंतजाम करके रखा है। अकबर तुम पछताओगे, एक गरीब लड़की का घर बसने से पहले ही उसे उजाड़ने पर तुले हो। अल्लाह तुम्हें कभी माफ नहीं करेगा। तुम भी किसे तरस दे रहे हो, ये दोनों नीच हैं, चलो कल निपटेंगे इनसे। अरे जाओ जाओ, और जाकर जमींदार के बच्चे को भी आगाह कर देना। जमींदार ने तुम्हारे बाप को इस गांव से निकाला था, और उसका बेटा तुम्हें इस गांव से खदेड़ेगा, समझे? बोला नहीं हूँ, बदला लेकर आऊंगा, चलो। या खुदा रहम। We'll be right back.
इलियास भाई के दरवाजे पर कई लोग खड़े हैं। इलियास के घर पर? ठीक है मैं आता हूँ। उनका दरवाजा बंद है, अकबर चाचा भी वहीं खड़े हैं। ठीक है मैं आता हूँ वहीं। आओ आओ इलियास बेटे, निकाह बहुत बहुत मुबारक हो, आ तशरीफ रखो, अल्लाह तुम्हें खुश रखे। शगुफ्ता को लेकर अंदर जाओ। ये अंदर नहीं जाएगी, जोर जबरदस्ती करोगे तो खून खराब हो जाएगा। वसीम तुम्हारी ये जिद अच्छी नहीं है। तुम अपनी बीवी को लेकर अंदर जाओ। रिजा वसीम, तुमसे तो अभी निपटता हूं। और तुम लोग कौन हो, कहां से आए हो, इस गांव में बवाल करना चाहते हो, वापस जाते हो या पुलिस बुलाओ? ये तो जेल की चक्की पीसेगा। मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं वसीम। हमसे बदला लेना चाहता है? तेरे बाप दादा में हिम्मत नहीं हुई और तू हमें अकड़ दिखा रहा है। चल तुझे तेरे ही घर में समझाता हूँ। चल बता कहाँ है वो वसीयतनामा जिसमें इलियास की जमीन तेरे नाम की गई है? वो वसीयतनामा? हाँ, और तुम भी गवाह हो क्योंकि उसमें तुम्हारे भी दस्तखत हैं। तुम भी जेल जाओगे, समझे? ये वसीयतनामे का किस्सा क्या है? बरकत अली बता रहे थे के इलियास के बाप ने जमीन की वसीयत की थी। वसीयतनामा जाली है और ये बात बरकत अली भी जानता है। इसने मेरठ में जिस मुहर्रिर से ये वसीयतनामा बनवाया है उसने मुझे ये सारी बात बताई है। हमें भी बताओ ना। आप सब जानते हैं कि सिकंदर अली बीमार रहने लगे थे। एक दिन अचानक की तबीयत बहुत बिगड़ गई और इत्तफाक से किसी काम से इलियास गाजियाबाद चला गया। बस अकबर को मौका मिल गया और वो इलाज के बहाने उसे मेरठ ले गया और साथ में ये मौलवी भी था। रास्ते में सिकंदर की तबीयत बिगड़ने लगी। अकबर मियां, आपके भाई की हालत तो ज्यादा नाजुक हो गई, जल्दी से किसी डॉक्टर के पास ले चलो। डॉक्टर के पास नहीं, कहीं और ले जाना होगा। ए रिक्शा, जलाल मैं भाई साहब को ले आया, अंदर लियो। अरे जिंदा है, मर गया।
ये तो मर गया। जलाल जी, कागज तैयार है? तैयार है। ले आओ। नामे पर तारीख एक साल पीछे की है। अकबर ने यहां आकर बताया कि सिकंदर की मौत किसी क्लिनिक में हुई है। उठ जाओ, वो वसीयतनामा लेकर आ। चलो। यही वो वसीयतनामा है जिस पर एक मरे हुए इंसान के अंगूठे का निशान है। इसे मैं अपने पास रखूंगा और आप सब गवाह हैं। इन दोनों ने अपना जुर्म कबूल कर लिया है। अब अकबर तू इलियास को उसकी जमीन लौटा देगा, और अगर तूने शगुफ्ता को परेशान किया अगली बार आऊंगा और तुम दोनों को जेल भेज दूंगा, समझा? और हाँ, सोनेलाल धोबी की जमीन पर जो तूने बाड़ा बनाया है उसे भी सुबह तक हटा लेना, क्योंकि वो जमीन मेरे वालिद ने उसके पिता बंठे लाल को दी थी, समझा? आइए हम सब चलते हैं। अधूरे होंगे तो पूरे होंगे हमारे जितने भी ख्वाब होंगे। अपनी पतवार उछाल देंगे,